जिन उंगलियों ने बरसों संभाला लोगों का सारा भार, वही उंगलियां कर रहीं अपने हुनर के आगे बढ़ने का इंतजार। जी हाँ, यूं तो समय ने बहुत तरक्की की है, लेकिन उपलब्धियों की चकाचौंध में हाथों का हुनर कहीं खो सा गया है। जाहिर है कुछ बीते समय से इंसान डिजिटलाइजेशन की ओर भाग रहा है, जिस कारण इन कर्मठ उंगलियों की रफ्तार पर ब्रेक सा लग गया है। जहां एक और जद्दोजहद से टाइपराइटर के टाइपिस्ट अपनी आजीविका चला रहे थे, वहीं कोरोना काल ने भी उनकी आजीविका पर ब्रेक लगाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी। हम बात कर रहे हैं राजधानी लखनऊ के जीपीओ की, जहां कभी सैकड़ों की संख्या में टाइपराइटर को लेकर टाइपिस्ट बैठा करते थे, लेकिन आज वहां सन्नाटा पसरा हुआ है। ना कोई जाता है टाइप कराने और ना ही कोई टाइपिस्ट अपने टाइपराइटर को लेकर वहां बैठता है। मात्र 3 लोग वहां पर बैठे हुए हैं, इसी उम्मीद में कि शायद अब कोई आए और उनसे पेपर पर कुछ टाइप कराए, जिससे उनकी आजीविका फिर से शुरू हो। लेकिन ये उम्मीद अब टूटती हुई नजर आ रही है। उसकी वजह कंप्यूटर। जब कंप्यूटर नहीं आए थे तब टाइपिंग से ही काम होता था। जैसे जैसे कंप्यूटर आने लगे वैसे वैसे मैनुअल टाइपिंग का काम धीरे खत्म होता चला गया। अब स्थिति आ गई कि 10% भी काम नहीं रह गया है। नहीं, अब तो टाइपिंग सीखने कोई सवाल ही नहीं बैठता, क्योंकि टाइपिंग के ऊपर ना तो इंटरव्यू होते हैं ना कहीं सर्विस मिल रही है। जो कुछ भी हुआ सब कंप्यूटर पे होता है, इसलिए टाइपराइटर काम ही खत्म हो गया समझ लीजिए। तो आप अपनी रोजी रोटी कैसे चला रहे हैं? बस ऐसे ही चलाते हैं कि कभी 50 मिल गए, कभी 100 मिल गए, कभी मिला कभी नहीं मिला। अपने कहाँ जाएं, कोई नौकरी देता नहीं है। मुझे 42 साल हो गए, गवर्नमेंट कितनी आई कितनी चली गई हैं, लेकिन किसी ने कोई ध्यान नहीं दिया कि फुटपाथ पर टाइपिस्ट बैठते थे, उनके लिए भी कुछ सोच लें। किस तरीके कुछ नहीं, कभी नहीं। कोरोना काल में कोई आपको मदद मिली? कोई मदद नहीं मिली, किसी ने नहीं पूछा आगे के। कोरोना काल में पड़े घर के अंदर 2.5-3 महीने, कोई पूछने में नहीं आया कि तुम जिंदा भी हो मर गए। ऐसा बनता है, बताओ कि 10% रह गया है। पहले कमाई 100% में से अब सिर्फ 10% रह गया, 90% खत्म हो गई। घर चलाना क्या पता नहीं किस तरह घर चल रहा है। घर क्या चल रहा है, ऐसे ही चल रहा है सिर्फ खाली। जैसे जीपीओ पे कितने लोग मतलब बैठते थे? पहले बैठे 22-24 लोग, अब कितने लोग बचे? अब कहीं 3 लोग बचे हैं, और 3 का भी काम खर्चा नहीं पूरा हो पाता है। किसी को कुछ मिला, किसी को नहीं मिला, किसी की बोनी हुई, किसी की नहीं हुई। लेकिन मजबूरी है कि इस अवस्था के अंदर आदमी जाए कहाँ। भाई गवर्नमेंट को सर्विस तो दे नहीं है मुझको, कोई मुझे पेंशन तो मिलती नहीं है। भाई वृद्धा पेंशन वगैरह होना कुछ नहीं, कोई एक पैसे का कभी कुछ किया ही नहीं हमारे लिए। और निकलते यहाँ से सब है, आते जाते सब यहाँ पर देखते सब है कि लोग बैठते हैं, उनके लिए कुछ कर दें। प्रधानमंत्री योजना आई, फार्म भर के नगर निगम में जमा किया, 1 रुपया नहीं मिला। और BA तक शिक्षा है हमारी, और पुलिस भर्ती भी देखी है, बाबू की लड़की में भी देखा है, लेकिन कहीं पर जो है सेटलमेंट नहीं हो पाया। तब से कितने वर्षों से यहाँ कर रहे हैं? यहाँ जो है 20-25 वर्ष हो गए। कम उम्र में यहाँ बैठ गए थे? कम उम्र में बैठ गए थे, परीक्षा भी देते थे और यहाँ पर काम भी करते थे।